आज हमारे पास है लेक्सस 430 2005 मॉडल है। और गाड़ी में मसला ये है कि गाड़ी का जो इंजन चिकलाइट और ट्रैक्शन है ये दोनों ऑन है। और कस्टमर का कहना है कि गाड़ी जो है रोड पे चलते चलते जो है ना मिसिंग कर रही है, झटके ले रही है। ठीक है, तो हमने ऑलरेडी स्कैनर लगा दिया है, ये आप देख सकते हो। तो ट्रबल कोड को हम देखते कि हमारा ट्रबल कोड क्या आ रहा है। तो ये आप देख सकते हो मिस ईयर फ्लो बता रहे हैं और 6 सिलेंडर मिस फायर बता रहे हैं। ठीक है, और इनटेक ईयर टेम्परेचर ये दोनों एक ही है। मिस ईयर फ्लो और इनटेक ईयर ये दोनों सही बता रहा है, मतलब दोनों सेम बता रहे। और ये हम सीधा जाएंगे लाइव डेटा में, इसको चेक करेंगे कि लाइव डेटा में हमारा क्या बता रहे, रीडिंग क्या बता रहे। इसका हम जो है मिस फायर का जो रीडिंग है वो भी चेक करेंगे कि 6 नंबर में सिंह बता रहा है कि कोई और भी मिस फायर है। तो ये आप देख सकते हो मिस फायर मार्जिन, ये देखो 75 70 ये बता रहे। ठीक है, और सबको सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए ये रीडिंग बता रहे कौन सा 6 ये बता दिया अभी, क्योंकि गाड़ी हल्की सी जो है ना मिसिंग शुरू की। ये देखिए, ठीक है, तो शो करेंगे। तो ये देखिए अभी हम थोड़ा सा इस पे लोड डालेंगे, गियर में डालेंगे। तो ये देखिए 6 नंबर फिर रीडिंग आया 1। ये देखिए कौन सा बता रहा है 6। ये देखिए अभी और ज़्यादा हो रहा है और गाड़ी जो है मिसिंग भी शुरू हो गई गाड़ी में। ये देखिए ठीक है, तो हम ये 6 नंबर जो कॉइल है इस पे हम काम करेंगे। देखते हैं कि हमारा जो कॉइल है गाड़ी का वो शार्ट है या कोई प्लग इसका शार्ट है, या प्लग के अंदर जो है ना अक्सर जो वो टेपट कवर के ऊपर सील होता है ना ऑयल का, वो लीक हो जाता है। तो इसकी वजह से भी मिसिंग होना शुरू हो जाती है। तो ये देखिए ये 00 जो बता रहे ये मतलब सब ओके। ये जो सिर्फ 6 नंबर बता रहा है ये देखिए इसमें मिसफायर है। ये देखिए, और जो मिसफायर मार्जिन है ये देखिए ये भी माइनस पे चला जाता है। जिस टाइम मिसिंग शुरू हो जाती है ना तो ये जो मार्जिन है ये माइनस पे चला जाता है। ठीक है, ज़्यादा मिसिंग जब हो जाती है। ठीक है, ये देखिए। तो अभी हम जाएंगे आगे की तरफ और देखते कि कॉइल शार्ट है या प्लग हमारा जो है वो शार्ट है। तो सबसे पहले एक दफ़ा जो है ना गाड़ी को ये डीटीसी को क्लियर करेंगे, क्लियर डीटीसी। ठीक है, ये अभी नो ट्रबल बता रहे। ठीक है, तो अभी कोड बिल्कुल ओके। इसमें चेक करेंगे दोबारा नहीं आ रहा है। ठीक है, तो अभी हम आगे की तरफ चलते, गाड़ी को ऑफ़ करते और देखते कि क्या मसला है। तो ये देखिए ये इसका जो है राइट साइड का जो है ये 6 नंबर बनता है, ये वाली कोयल। ठीक है, ये सिलेंडर जो है ये इसका 6 नंबर बनता है। ठीक है, तो केल को निकालेंगे और दूसरा लगाएंगे, चेक करेंगे और इसका प्लग भी खोलेंगे, चेक करते हैं कि शॉर्ट है कि शॉर्ट नहीं है। ये इसका फाइल है। ठीक है, ये इसकी प्लग है। ठीक है, प्लग इसकी बिल्कुल ओके, प्लग में कोई इशू नहीं है, ना शॉर्ट है। ठीक है, और ये लेज़र वाला है, ये देखिए बिल्कुल ओके। इसका ये जो कॉइल है ये ख़राब है, ये शार्ट है। हम इसको चेंज करेंगे और फिर देखते हैं स्कैनर में इसका रीडिंग। ठीक है, देखिए हमने जो है फिट किया कॉइल, गाड़ी को स्टार्ट किया। ठीक है, अभी जाएंगे स्कैनर की तरफ और देखते कि स्कैनर में अभी क्या बता रहा है, रीडिंग बता रहा है मिसफायर का कि नहीं। ठीक है,
ठीक है, इंजन ऑन है। ठीक है, अभी बैक जाएंगे और ट्रबल कोड को दोबारा स्कैन करेंगे और देखते हैं कि इसमें कोई कोड बता रहा है कि नहीं है। तो ये देखिए, इसका हमने फिर ग्रिप निकालिया और इग्निशन जी बता रहा है। ठीक है ना, ये 5 नंबर आता है। ठीक है, तो इसको एक दफ़ा हम रीड करेंगे और बैक जाएंगे, इसको DTC को क्लियर करेंगे। ये देखिए, नो कोड बता रहा है। ठीक है, अभी हम इसको बैक करेंगे और लाइव डेटा में जाएंगे और देखते हैं कि रीडिंग क्या बता रहा है। ये आया मिसफायर का रीडिंग। ठीक है, बिल्कुल 0 है और 84 जो मार्जिन है ये बता रहा है। ठीक है, सबको जो है कनेक्ट करेंगे और देखते हैं। ठीक है, अभी ये जो 0 है बिल्कुल ओके है, 100% बिल्कुल ओके। कोई जो है रीडिंग नहीं बता रहे मिसफायर का। अगर मिसफायर आएगा तो इधर 0 की जगह ये रीडिंग बताएगा, 1 2 3 4 बताएगा ये सब कुछ। ठीक है, अभी हम गाड़ी पे लोड डालेंगे और देखते हैं कि रीडिंग आ रहा है मिसफायर के नहीं। ठीक है, तो ये देखिए AC भी ऑन है, गियर में भी है। ठीक है, गाड़ी इंजन के ऊपर लोड डाल दिया, कोई मिसफायर नहीं बता रहा है, बिल्कुल स्मूथ है। ठीक है, और RPM भी बिल्कुल ओके अपनी जगह पे। ठीक है, अभी गाड़ी को थोड़ा रेस करेंगे। ये देखिए, ठीक है, पिक भी इसका ज़बरदस्त हो गया और मिसफायर भी क्लियर हो गया। ठीक है, तो यही इन्फॉर्मेशन है। ठीक है, हम बैक जाएंगे और दोबारा से ट्रबल कोड को चेक करेंगे। ठीक है, तो बिल्कुल नो फॉल्ट बता रहे हैं। बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी, आप लोगों के साथ शेयर किया। थैंक यू।